मेरे पावन प्रेम, मेरे अतुलित स्नेह, मेरे संपूर्ण समर्पण का अपमान करने के लिए मैं श्राप दूंगी आपको। मैं श्राप दूंगी आपको। यदि मेरा कृष्ण प्रेम सत्य है तो आपको केवल अपना ब्रह्मचर्य ही भंग नहीं करना होगा, अपितु एक नहीं 2 विवाह करने होंगे। ये श्राप है तुलसी का। 2 विवाह करने होंगे। ये श्राप है तुलसी का।